एक गहना जंगल था, वहाँ बहुत सारे प्रानी और पक्षी आराम से रहते थे, सभी प्रानी और पक्षी एक दुसरे के साथ मिल जुलकर रहते थे, वहाँ एक बहुत बड़ा और घना पेड था, वहाँ बहुत सारे कव्वे एक साथ मिल कर रहते थे, वो अपने पेड पर किसी को भी आने नहीं देते थे, वो कव्वे बहुत शैतान थे, हमेशा अपनी मस्ती में ही लगे रहते थे, वो बाकी पक्षियों को बहुत परेशान करते थे, एक दिन बारिश का मोसम आया, आकाश में गने बादल चाने लगे, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा हो गया, जोरो की हवाई चलने लगी, सभी प्राणी और पक्षियों अपने अपने घर चले गए, उतनी देर में एक चिडिया उड़कर उस घने पेड के पास आ गई, उसने कहा, कालू ददा, प्लीज मुझे एक रात के लिए इस पेड पे रहने दो, तुम तो देखी रहे हो, बहुत जोरो से बारिश होने वाली है, अंधेरा भी हुआ है, कल सुबह मोसम ठीक होते ही, मैं यहां से चली जाओंगे, नहीं नहीं, तुम यहां से कही ओर चली जाओ, पहले ही हमारे पेड पे बहुत सारे कोवे है, यहां तुमारे लिए कोई जगए नहीं है, हमारे बीच तुमारा क्या काम? हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई और कक्षी हमारे पेड़ प्याए तुम यहाँ से चली जाओ तुमें कोई और पेड़ मिलेगा और यहाँ जब बरदस्ती रुकिए तो अच्छा नहीं होगा समझी चिडिया समझ गई थी कि यह लोग उसकी कोई मदद नहीं करने वाले कवों को इस बड़े पेड़ का बहुत गमंड हुआ है फिर वो बहाँ से निकल जाती है दूसरी पेड़ की तलाश में फिर उसे आगे जाके एक छोटा सा पेड़ मिलता है उस पेड़ पे आके वो चुप जाती है कुछी देर में बहुत जोरो की बरसात होने लगती है और उस बरसात के कारण बहुत से पेड़ गिरने लगते है चिडिया का पेड़ छोटा सा था मगर मजबुत था इसी कारण वो पेड़ नहीं गिरता बरसात होती रही फिर सुबह हो जाती है सुबह तक बरसा तुरूख जाती है चिडिया फिर अपने घर जाने लगती है तभी वो देखती है कि कवव का पेड गीरा हुआ था सारे कववे भी जमिन पर गिरे हुए थे फिर वो उनके पास आती है तुम तो यही पे थी, तुमें तो कुछ नहीं हुआ हमें देखो कितनी चोट आई है आंधी के कारण हमारा पेड गिर गया और हमें बहुत चोट आई है हमारा पूरा घर उजड गया एसा समझो कि बगवान ने मुझे बचा लिया बगवान के भरोसे ही मैं इस छोटे से पेड पे रही इसी कारण मैं आज जिन्दा हूँ मुझे तो एक खरज भी नहीं आई तुमने तो मेरी मदद भी नहीं की इसलिए भगवान ने तुमें दंद दिया है चिडिया की बात सुनकर कुवे बहुत शर्मिंदा हुए हमें माफ कर दो आगे से हम भी बाकी योग की मदद करेंगे फिर वो कुवे सब एक साथ मिलकर प्यार से रहने लगे